बहुत सौभाग्य की बात है। जो है 1995 में मेरी पत्रिका छपी थी, उसमें आपने अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की। उसके तृतीय संस्करण में आया हुआ आप राजेंद्र जी हम लोग जो है वहाँ साहित्य मंडल में आया है। आज हम राधा कृष्ण के विषय में भी आप लोगों ने कहा था। वास्तव में राधा कृष्ण जैसा आपने कहा बात सही है, सबके हृदय में राधा बसती है, लेकिन ये है कि जितना महत्वपूर्ण उनका प्रेम है उतने महत्वपूर्ण बिछोह भी तो है। जो कुछ इसी प्रकार का मेरा गीत है। गीत सत्यम शिवम, गीत सत्यम शिवम सुंदरम स्वस्थ है। गीत शब्दार्थ की चेतना शक्ति है। गीत आंसू भी है, गीत मुस्कान भी, गीत संवेदनाओं की अभिव्यक्ति है। गीत अभिव्यक्ति है। और प्रस्तुत है गीत। जिन आँखों में कल सपने थे, जिन आँखों में कल सपने थे, अब उन आँखों में पानी है। आँखों में कल सपने थे, चांदनी संजोए अंगनाई, चांदनी संजोए अंगनाई, हर रात निहारे तन्हाई, पद रखते ही पर छाई के, दौड़ कर लिपटती करुणाई। अनोटी आप याद करिए, दौड़ कर लिपटती करुणाई, यादों के मौनू धरातल पर, यादों के मौनू धरातल पर एक राजा है, एक राजा है। आपने उस पर लिखा भी है, ये आंसू मेरी किताब है, उसमें भी आपने लिखा है। याद जीवनचर्या की उथल पुथल, जीवनचर्या की उथल पुथल, मन कुछ कुछ हो जाता घायल। जीवनचर्या की उथल पुथल, मन कुछ कुछ हो जाता घायल। अधरों से अधरों की अनबन, अधरों से अधरों की अनबन, आवाज लगाती थी पायल, आवाज लगाती थी पायल। जिस सच को दर्पण ने देखा, जिस सच को दर्पण ने देखा, जैसे वो एक कहानी है। सपने थे, उन आँखों में अब पानी है। मौसम अलगाए नहीं कभी, मौसम अलगाए नहीं कभी, गजरे कुम्हलाए नहीं कभी। दो अंतस्थल जब एक न हो, ऐसे पल आए नहीं कभी, ऐसे पल आए नहीं कभी। वो छुअन आज भी जिंदा है, वो छुअन आज भी जिंदा है, कहने को बहुत पुरानी है। कल सवाल और देखें अंतिम इसका अच्छा मौसम, मौसम अलगाए नहीं कभी, गजरे कुम्हलाए नहीं कभी। दो अंतस्थल जब एक न हो, ऐसे पल आए नहीं कभी। वो छुअन आज भी जिंदा है, वो छुअन आज भी जिंदा है, कहने को बहुत आंखों में कल सपने, आंखों में अब पानी है। शिखा का मतलब शिखर, कोई अवरोधक शिखा नहीं, कोई अवरोधक शिखा नहीं,
पर डूबा सूरज दिखा नहीं, कोई अवरोधक शिखा नहीं, पर डूबा सूरज दिखा नहीं। लगता है लिखने वाले ने जो लिखना था वो कोई अवरोधक शिखा नहीं, पर डूबा सूरज दिखा नहीं। लगता है लिखने वाले ने जो लिखना था वो लिखा नहीं। छाया से छाया को मिलकर, छाया से छाया को मिलकर शायद सौगंध निभानी है।